I think her soul is somewhere here. I feel it. I said it before as well. I feel there's some energy that's beyond all of us, that's really, in spite of all the odds and all the challenges that we have faced in the last 6 months, 8 months, we're doing nothing, I promise you. Everything is just falling into place. Our heart is in the right place, our creative energies are in the right place, and everything that we're doing today is just happening organically and is just happening on its own. And I feel like, I just feel like I'm living her, you know. I feel like she's around blessing this film, and it's going to be very, very special. Hi, Deepika. Shivangi this side from Aaj Tak. Sabse pehle, bahut bahut mubarak ho. Bahut hi behtareen trailer hai. Pehla sawal mera ye ki jis tarah se ek kalakar ne ek rangoli banayi thi aur jis tarah se us rangoli ko kharab kar diya tha, kala ke prati, kalakar ke prati, is tarah ka akrosh aap kaise dekhti hain isko? क्योंकि हमने आपका गुस्सा ट्विटर पर भी देखा था. आई थिंक इसके ऊपर जो मुझे कहना था मैंने कह दिया, और जो होना था वो हो गया. एंड आई थिंक लाइक आई ऑलवेज से, नथिंग एंड नो वन कैन स्टॉप दिस फिल्म. दीपिका, एक और बेहद अहम सवाल. आज तक ने हाल ही में एक स्टिंग ऑपरेशन किया था, जिस तरह से संजय सर को जयपुर में संजय सर के ऊपर हाथ उठाया गया था. और सॉरी, आई डोंट थिंक वी कैन टेक दैट क्वेश्चन. लेट मी आस्क हर. उन पर हाथ उठाया गया था और एक स्टिंग ऑपरेशन किया गया था, जिसमें ये पता चला है कि करणी सेना ने पैसे लेकर संजय सर के साथ या पद्मावती के सेट पर इस तरह की हरकत की थी. थैंक यू फॉर द क्वेश्चन, बट आई डोंट थिंक वी कैन टेक दैट. मैं कई महीनों से एक ही बात कह रहा हूँ कि फिल्म देखें फिर डिसाइड करें, फिल्म को मौका दें, पहले प्री कंसीव नोशंस ना बनाएं, फिल्म देखने के बाद डिसाइड करें. वी ट्राई टू कीप एवरीबडीज फीलिंग्स एंड इंटरेस्ट्स इन माइंड, ट्राई टू मेक द बेस्ट फिल्म दैट वी कैन मेक, एंड we just want people to come and see the film and then decide whatever they feel, and we will respect that, but people should see the film. Obviously, as a part of the industry, as an actor, jitni mehnat lagti hai kahani banane mein, also I feel to give credit to the filmmaker. Agar aap dekhe Sanjay Leela Bansali ji ne jo pehli picture banayi hai, they are very respectful, they are very artistic, they have nothing offensive about them. तो आई थिंक इट्स अनफेयर कि आप बिना पिक्चर देखे किसी चीज़ पे कमेंट करें. आई थिंक सिर्फ सेंसर बोर्ड को वह हक है, और हम होप कर रहे हैं कि एज एन इंडस्ट्री कि वो पिक्चर की रिलीज अच्छी हो और सब आराम से पिक्चर देख पाए और तब फिर डिसाइड करें. आई थिंक देयर शुड बी फ्रीडम ऑफ स्पीच बिकॉज एवरी फिल्म मेकर्स, इट्स एवरी फिल्म मेकर्स राइट, एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू वॉच पद्मावती. जी, बहुत अच्छा लगा, बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है, ट्रेलर भी बहुत अच्छा लग रहा है, और मैं वेट कर रहा हूँ. चर्चाएं तो होती रहती हैं, हम सब एक दूसरे को कहानी सुनाते रहते हैं. ये किसी एक फिल्म मेकर की कहानी है जो हमें बताना चाहते हैं, उनको भी उतनी ही राइट है कहानी बताने की जितनी कि हमें अपनी कहानी बताने की. तो अच्छी कहानी होगी तो सब देखेंगे. आई फील रियली बैड दैट क्रिएटिव एक्सप्रेशन को दबाया जा रहा है. विद ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल द फीलिंग्स एंड सेंटिमेंट्स एंड ऑल ऑफ दैट, आई थिंक films, as long as they're not, you know, sending out a bad message, as long as a bit of cinematic liberty is okay, but as long as it doesn't hurt somebody's dignity, I think you must allow a filmmaker to express himself through cinema. So that's my opinion. I really hope that something good comes out of it. I think किसी को डर लगना भी नहीं चाहिए, because I think this is a democratic country and everybody should be allowed to make the film that they want to make. और संजय सर जो हैं, we should be proud of him. He's a great filmmaker, and instead of being proud of him, we are making him defend himself, defend his film. I think that's very sad. पहले भी हुसैन साहब के साथ ऐसे हुआ है, अभी संजय सर के साथ हो रहा है. इट शुडंट हैपन. यू नो, वी आर सो लकी टू हैव सच अमेजिंग आर्टिस्ट इन आर कंट्री, एंड वी शुड वैल्यू देम एंड वी शुड गिव देम द स्पेस टू क्रिएट द अमेजिंग वर्क दैट दे क्रिएट, इंस्टेड ऑफ मेकिंग इट सो डिफिकल्ट फॉर देम. एंड ऑनेस्टली आई फील लाइक, यू नो, डिस्पाइट हम वी पुट देम, मतलब वी पुट देम थ्रू सो मच,
हम उनको इतना कोशिश करते हैं कि उनको दबा दें, लेकिन फिर भी दीज पीपल आर सो अमेजिंग एंड दे सो पैशनेट, दे कंटिन्यू टू मेक दीज फिल्म, दे कंटिन्यू टू मेक द आर्ट दैट दे सो पैशनेट अबाउट. सो आई थिंक वी शुड सपोर्ट देम इन डूइंग दैट. आई थिंक यू नो टू बी ऑनेस्ट आई थिंक इट ऑल हैपेंस विद द प्रोड्यूसर. ये जो टॉपिक है आई थिंक इट्स नॉट फेयर फॉर मी टू से, इट्स मोर फॉर संजय जी एंड फॉर दीपिका एंड रणवीर एंड शायद हुआ रिप्रेजेंटिंग द फिल्म फॉर देम टू से. बट आई जस्ट फील लाइक यू नो वैन इन इंडस्ट्री जहाँ पे एंटरटेनमेंट है, वे एंटरटेनिंग पीपल थ्रू अ स्टोरी, इट्स अ ग्रेट स्टोरी पद्मावती, यू नो ऑफ कोर्स इट हैज़ टू डू विद हिस्ट्री, लेकिन आई थिंक वी शुड गिव अ फेयर चांस यू नो टू द फिल्म. दे वर्क सो हार्ड ऑन द फिल्म, दे शॉट फॉर 250 डेज, 250 दिन से उन लोग शूट कर रहे हैं, यू नो. सो आई एम श्योर संजय जी एज अ मास्टर पीस इन हैंड एंड गिव इज चांस अ वर्क, गिव इज फिल्म अ वर्क अ चांस, यू नो. तो देखेंगे आगे जाके. आई थिंक इट्स स्टिल दे आर स्टिल सॉर्टिंग आउट व्हाट आर द मैटर्स एंड आई एम नो वन टू से एनीथिंग, आई एम जस्ट लुकिंग फॉरवर्ड टू द मूवी. फिल्म इंडस्ट्री डरी हुई नहीं है ना ही सहमी हुई है. आई थिंक अनफॉर्चुनेटली हमें हमारी इंडस्ट्री को बार बार एक पॉलिटिकल पुर्जा बनाया जाता है और हम सॉफ्ट टारगेट्स बन जाते हैं. एंड आई रियली होप कि जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं और गवर्नमेंट्स हैं इस बात को सही तरह से समझे और इस बात पर कोई स्ट्रिक्ट एक्शन और कदम उठाए. फ्रीडम ऑफ स्पीच I believe in it, but I think India में 100% तो नहीं है. I think कहीं भी 100% नहीं होता, लेकिन इंडिया में थोड़ा और ज़्यादा हो सकता है. Obviously as a writer I don't like all this politics लाना फिल्मों में. फिल्में entertainment का माध्यम है और you know ये सब politics करना और ban वैन, मेरे को वैसे ही ban पसंद नहीं है. तो I think it's really wrong. I don't know about it. I really don't know. What I know is कि अगर सेंसर बोर्ड है तो वो रखा है अपने सेंसर बोर्ड और उसके बाद फिल्म पास हो गई तो किसी का मतलब नहीं है उसको रोकने का. नो आई थिंक अगर क्लियरली लिखा है कि फिक्शन है, अगर क्लियरली लिखा है कि ये काल्पनिक कहानी है तो वो जो मर्जी बना सकते हैं और चाहे वो कहीं से इंस्पायर भी हो जाए, हो सकता है यू नो कई बार मॉडर्न वर्जन ऑफ रामलीला बनती है ये वो. हो सकता है आपको ना पसंद आए, आपको नहीं पसंद मत देखो, पर आप रोकने वाले कौन होते हो. आई एम कृति खरबंदा. कंग्रेचुलेशंस लहरे फॉर कंप्लीटिंग 30 इयर्स. हियर्स टू मेनी मेनी मोर.